आमतौर पे घरों में सबसे ज़्यादा गर्मियों में ख़राब होने वाली चीज़ होती है आपका छत वाला पंखा। तो छत वाले पंखे में सिर्फ दो चीज़ें ख़राब होती हैं, या तो कैपेसिटर और या उसका डिमर। तो हमारे पास हैं फ्यूजी के कैपेसिटर, चाइना के कैपेसिटर, अंबर के कैपेसिटर, अलसाजद के कैपेसिटर, कॉमेक्स के कैपेसिटर, अलकरम के कैपेसिटर, नेशनल के कैपेसिटर, और इसके अलावा हमारे पास केएम के डिमर हैं, अलसैफ के डिमर है, चाइना फिटिंग में भी और ओपन फिटिंग में भी। जल्दी जल्दी भजिया हो इस तो पहले कि ਤੁਹਾਨੂੰ गर्मी लग जाए, आधा पक्खा जल्दी जल्दी ठीक करा लो। विजिट करो फ्रेम मैक्स इलेक्ट्रिक स्टोर, गला मंडी सहीवाल।